السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. احباب ذوالقار، حمد ثنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، درود و سلام امام الانبیاء فخر انسانیت رہبر آدمیت احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات اقدس و اعلی و علی، جو آیت مقدسہ تلاوت کی ہے، سورہ تحریم پارہ نمبر 28، اس سورہ مبارکہ کی تیسری آیت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج میں سے بعض کو کوئی بات کہی. قرآن کریم کی یہ آیت اس بات کی بیان دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو حدیث کہا جاتا ہے. یہاں اس آیت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اللہ نے حدیث کہا ہے. دوسری بات، وہ بات تھی کیا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعض ازواج کو کہی؟ ہماری امہات المؤمنین، جو میری اور آپ کی قیامت تک آنے والے تمام مومنین مومنات کی مائیں ہیں، ان میں سے بعض کو بات کہی تھی. وہ بات کیا تھی؟ اس کی تفصیل تفسیر قمی سے، جو شیعہ مفسرین میں سے بڑے معروف ہے، بڑی معتبر مشہور تفسیر ہے تفسیر قمی، اسی آیت کے تحت بیان کرتی ہے کہ اللہ کے پیارے نبی آخر زمان پیغمبر خاتم النبیین احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ازواج مطہرات میں سے سیدہ حفصہ سلام اللہ علیہا کے گھر تشریف لائے. نبی علیہ السلام کے جو حجرات تھے، امہات المؤمنین کے جو گھر تھے، وہ ایک ترتیب کے ساتھ مسجد نبوی کے ساتھ ہی موجود تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امہ حفصہ کے گھر آئے تو امہ جی کسی کام کی غرض سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی دوسری زوجہ کے پاس گئی ہوئی تھی. حجرہ مبارک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچنے کے بعد اپنی باندی اور لونڈی سیدہ ماریہ قبطیہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا، نبی علیہ السلام نے انہیں اپنے پاس بلا لیا. کچھ ہی دیر کے بعد سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا لوٹ آئی اور اس بات پہ خفا ہوئی کہ میری غیر موجودگی میں، میرے گھر میں، میرے حجرے میں، باری بھی میری ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ زوجہ میرے گھر میں کیوں آئی؟ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر تھی کہ جو باری میری ہے، میں نے انتظار کر کے یہ وقت آج آیا ہے، تو اس وقت میں بھی آپ علیہ السلام کے پاس دوسری کیوں آئی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ حفصہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، ان کی پریشانی دور کرنے کے لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا، میں تجھے ایک بات بتاتا ہوں. آپ نے فرمایا، ان ابا بکر یلی الخلیفہ خلافتہ بعد، میرے بعد جو خلافت ہوگی وہ ابو بکر صدیق کی ہوگی، ثم بعدہ ابو کی عمر، پھر اس کے بعد خلیفہ حضرت عمر بن خطاب تیرے باغ ہوں گے. اب جب یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بات ارشاد فرمائی، سیدہ فرماتی ہیں، من ام باکا ہذا، آپ کو یہ خبر، یہ بات کس نے بتائی ہے کہ آپ کے بعد خلافت ابو بکر کی ہوگی، متصل بعد خلافت ابو بکر کی ہوگی اور ابو بکر صدیق کے بعد حضرت عمر خلیفہ ہوں گے؟
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नब्बा अनियल अलीमुल खबीर, मुझे उसे उस जात ने बताया है जो सारे जहानों का अलीम भी है, खबीर भी है, सब जहानों का जानने वाला भी है, हर जहान की, हर बंदे की, हर फर्द की, हर चीज की पूरी खबर रखने वाला भी है। उस अल्लाह ने यह खबर दी। अब यह वाला जो पेश किया गया है, इसी के तनाजर में एक वाकया सुना के अपनी बात आगे चलाऊंगा। सिंध की धरती में जुलाई का महीना था, सन 1955 के अंदर बरेली मकतब फिक्र के बहुत बड़े मुनासिब जैयद आरिफ थे, उनके मकतब फिक्र के मौलाना मोहम्मद उमर इछरवी, तो ये वहां में इन्होंने तकरीर की सिंध के अंदर। तो राफिजियों ने उनके जवाब के लिए मौलवी इस्माइल शिया, शिया के अंदर ये भी मुनाजर था, उसे बुलाया और उसने चैलेंज दे दिया कि हमारा जो अकीदा है हम हर अजान में बयान करते हैं। आपने शिया की अजान सुनी होगी और वो अजान के अंदर जो अल्फाज जायद कहते हैं उनमें वो एक अपने अकीदे का भी इजहार करते हैं। किस चीज का? कि अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला ने खलीफा बिला फसल, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत किसकी है? तो समझ नहीं आती थी, फिर कोई गाली पास कर देते यार, बेसमझ और ना समझ बंदों को ऐसी बातें बताने का कोई फायदा नहीं होता। जो समझ आ रही है तो कोई गाल नहीं, बोल के हिस्सा पाई जाओ, बात किसी नतीजे तक पहुंचाइए। क्यों जी, समझ आ रही है जहां तक? अली अल मुर्तजा के बारे में वो अकीदा क्या रखते हैं कि नबी पाक वसल्लम के बाद खिलाफत किन की? अली अल मुर्तजा की। तो यही दावा उसने कर दिया कि हमारा तो ये अकीदा है, तुम खिलाफत साबित करो बकर सिद्दीक, और खिलाफत साबित करने के लिए मेरी कुछ शर्तें हैं, इन शर्तों के मुताबिक दलील होनी चाहिए। कहा कि मेरी शर्त में पहली शर्त यह है, बात अल्लाह ने बताई हो और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें और तज़किरा हो कि अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत मेरे बाद है, बात अल्लाह की हो, बयान करने वाली जुबान इमामुर रुसुल, इमामुल अंबिया वल मुरसलीन, खातमुन नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबी वसल्लम, आप इस्लाम बयान करें और तज़किरा हो, नाम हो अबू बकर का, और ये जिक्र हो, नफ्ज़े खिलाफत मौजूद, ये चार शर्तें होंगी, दलील कबूल भी करूंगा और 500 रुपया इनाम दूंगा। उदो 500 रुपये भी बड़ा इनाम होता सी। तो देवबंदी मकतब फिक्र में से अलामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी, मौलाना लाल हुसैन अख्तर, ये मौलाना लाल हुसैन अख्तर ये कादियानी थे, मिर्ज़ैया से तायब हो गए, ये हनफियत के अंदर आए थे, जैद आलिम थे, मगर शिया मकतब फिक्र का इतना मुताला नहीं था। ये दोनों बतौर मुनाजर के सिंध में गए, मुनाजरे के अंदर जब यही चार शर्तें पेश होगी, पहले कि ये शर्तों के मुताबिक दलील होगी तो बात आगे चलेगी। उन्होंने कहा जी फैसलाबाद चलते हैं। फैसलाबाद में अमीपुर बाजार की मस्जिद, जो मरकजी मस्जिद है, मरकजी जामे मस्जिद अहले हदीस, वहाँ के खतीब थे उन दिनों के अंदर शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद सिद्दीक करपालवी रहमतुल्लाह अलैह। ये क्योंकि शियत की तरफ से आए थे, जगीरदार जमींदार आदमी थे और बारोब शख्सियत थे, जैद मुनाजर थे और शियत की कुतुब का बड़ा मुताला और जखीरा इनके पास मौजूद था। इनके साथ रब्ता हुआ, इन्हें कहा जी मुनाजरे के लिए आपने जाना है। ये गए और इनके साथ मौलाना अब्दुल अजीज मुनाजर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, ये भी शियत के वाला से बड़े अहले हदीस की तरफ से मुनाजरों में कई मुनाजरे इन्होंने किए। तीसरे मुनाजरे अहले हदीस की तरफ से मौलाना अहमद दीन गखड़वी रहमतुल्लाह अलैह, रहमतुल्लाह अलैह, रहिमहुल्लाह अजमाइन। ये सब जहाँ पे वहाँ पे पहुंचे तो कह दिया गया जी ये शर्तें हैं, इन चार शर्तों के मुताबिक दलील देनी है तो मुनाजरा होगा, वरना मुनाजरा कोई नहीं करना। और मुनाजरे के अंदर क्या है कि अगर ये चार दलीलों के मुताबिक चार बातें उसमें आपकी दलील पेशकर्ता के अंदर होंगी तो दलील कबूल कर ली जाएगी, 500 रुपया इनाम मिल जाएगा। मौलाना मोहम्मद सिद्दीक रहमतुल्लाह अलैह जब वहां पे पहुंचे फरमाया ठीक है, चार शर्तें मंजूर, दलील वो दूंगा जिसमें ये चारों बातें होगी, और किताब जो है किताब का हवाला भी मेरे घर से नहीं आपके घर से होगा, 500 रुपया पहले कट के इतने रख। उस वक्त 500 रुपया जैसे मैंने कहा बड़ी रकम हुआ करती थी सन 1955 से,
तो फिर 500 रुपया मौलवी इस्माइल शिया के पास वहां पे मौजूद नहीं था। भड़क लगाती थी, मुनाजरा होता ही है। अब क्या है कि जब ये भड़क लगाई 500 रुपया, उन्होंने कहा जी 500 रुपया काट के पहले रख है ही नहीं, दमा का जी तुम हवाला ने पेश करो। फरमाया नहीं, हवाला दूंगा, दूंगा भी तेरे घर से, तेरी किताब से, लेकिन हवाला तब जब 500 रुपया दिखाते सही, नोट का शौक रात दिखा सामने पता लगे 500 है तेरे को। तो अब क्या है, जब इसी बात पे लेते हुई मुंतजमी ने जलसा ने कहा हजरत दलील आप पेश करें, ये बंदा पैसे ना दे तो पैसे हम देंगे। फरमाया पैसों की जरूरत नहीं, मैं ये बात आपके सामने वाजे करना चाहता था कि ये बड़कों की जुबान और होती है, दलाल की जुबान और होती है। दलील तो देना बाद की बात है, इसने जो बड़क लगाई बड़क के ऊपर भी पूरा नहीं उतर सका, 500 रुपया अपने पल्ले नहीं, देना है कहां से। हजरत साहब दलील पेश करें, मौलाना मोहम्मद सिद्दीक रहमतुल्लाह अलैह ने यही दलील पेश की। वइज असर नबी इला बाजी अजवाजी हदीसा, ये आयत पढ़ी और इसकी यही तफसीर जो मैंने आगाज में बयान कर दी। बयान करने के बाद फरमाया तुमने एक ही खिलाफत का कहा था, मैं दो की खिलाफत साबित करके जा रहा हूँ। इसमें हजरत अबू बकर की खिलाफत का जिक्र भी, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये मुझे खबर अल्लाह ने दी है और अल्फाज किए हैं मेरे बाद इन्ना अबा बकर जलील खिलाफत, मेरे बाद जो खिलाफत मिलेगी, मेरे बाद खिलाफत किसे मिल जाएगी, फौरी मुंतसिल अबू बकर सिद्दीक को, सुम्मा पादा हु अबू की उमर ए हफ्सा, फिर उसके बाद तेरे वालिद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला खलीफा होंगे। तो जब ये बात बयान की और कहा कि हवाला हवाले के तौर पे तफसीरे कुमी उठा, तफसीरे साबी उठा, और इसी तरह शिया कुतुब के अंदर कई कुतुब में ये वादा मौजूद है। अगर कोई बंदा भी तफसील पढ़ना चाहता है, 4-5 कुतुब तफसीर जो शिया की बहुत बरतरीन है उनमें वादा मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपके तरका के अंदर कौन विरासत क्यों न चला। मुफ्ती अबैदुल्लाह अफीद हाफिज़हुल्लाह ताला की ये किताब बड़ी बेहतरीन किताब, बड़ी मुदल्लल किताब, हर तालिबे इल्म को ये ज़रूर पढ़नी चाहिए ताकि ये आगाही तो हो, वरना आजकल ये जो मसला चला हुआ है ना बागे फदक वाला, इस मसले ने भी कई मसले हल किए हैं, एक दो हल हो जाए इसी मजलिस में। हजरत साहब जब टाइम हो जाए ना जी इशारा कर देना, आपने फरमाया था कि मुख्तसर बयान करना है, मैंने भी कहा जी 15 से 20 मिनट के दरमियान ही बात रहेगी इंशाल्लाह, टाइम दस दिया जी मेहरबानी। अच्छा जी, अगर बागे पदक लेने के लिए सैयदा तैयबा ताहिरा फातिमा तो ज़हरा खतून जन्नत रजी अल्लाह ताला अन्हा ये गई हैं किन के पास, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह के पास। हम कहते हैं कि इस मसला के अंदर ये पहली बात जो आप पेश करते हैं इल्ज़ाम के अतबार से, इसने आपके कई एक अकायद का रद्द कर दिया। पहली ये बात जिसका रद्द हुआ कि अम्मा भी कहती हैं कि नबी पाक के बाद खलीफा अबू बकर है, अपने हक का मुतालबा किससे करना है, अबू बकर सिद्दीक से। अगर अम्मा जी के नज़दीक भी खलीफा होते अली और मुर्तजा, अम्मा जी को अबू बकर सिद्दीक के पास जाने की कोई ज़रूरत है। अम्मा जी गई हैं अबू बकर सिद्दीक के पास इसीलिए कि खलीफा बिला फसल हजरत अली नहीं अबू बकर सिद्दीक है। दूसरी बात कि जी फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने दिया नहीं, ठीक है जी नहीं दिया, क्यों नहीं दिया ये अलग दलाइल है, लेकिन एक और बात अर्ज करूंगा, नहीं दिया जी मान लिया आपकी मान ली। अली मुर्तजा शेर खुदा है, असदुल्ला है, फातह खैबर है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा महबूब शख्सियत है, जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झंडा अता किया वो है, बिल्कुल जी सारी अजमतें कबूल है। फिर आप लोगों के अकीदे के मुताबिक यार लोग जो कहते हैं कि वो मुश्किल कुशा भी है, हम कहते हैं नहीं, आपके मुश्किल कुशाई के अकीदे के वह लाते हैं इसके अंदर। अम्मा जी के इस मसले का हल हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला मुश्किल कुशा थे, अम्मा जी को मुश्किल पेश आ गई कि अबू बकर सिद्दीक ने आपके बकौल हक नहीं दिया, तो बताइए हजरत अली मुर्तजा ने अपने घर में आई हुई अपनी बीवी की ये मुश्किल हल की, क्यों जी किसी समझ आई है, अपने घर की ये मुश्किल हल की अली मुर्तजा रजी अल्लाह ने नहीं, तो फिर मुश्किल कुशा कैसे हो रही।
जेड़े पीर दा घर दम ना चलदा होवे, जो पीर दम करे लोगों को, लोग सिपाया वो इस्लामाबाद तक पाकिस्तान से बिरूने ममालिक से भी आए, घर अपने उसका दम ना चलता हो गई, उस पीर का कोई फायदा। तो प्यारे भाइयों याद रखिए, ये दोनों अकीदे ही बातें हैं। मुश्किल कुशा अल्लाह के अलावा कोई नहीं, और खिलाफत जो है नबी पाक सल्लम के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह की। अब आइए सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला खुद ये बात कहते हैं कि जो मुझे चौथा खलीफा ना माने उस पर अल्लाह की लानत, और इसमें भी दो शिया कुतुब के हवाले, शिया तफसीर बुरहान तफसीर अल बुरहान फी तफसीर अल कुरान अल्लामा इब्राहिम अल बुहरानी की, वो फरमाते हैं कि हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला ने ये बात इरशाद फरमाई, जो मुझे चौथा खलीफा ना माने उस पर अल्लाह की लानत। इसी तरह मनाकिबे आले अबी तालिब इब्ने शहर इब्ने अशूब, शहर इब्ने अशूब की ये किताब मारूफ शिया तीसरी जिल्द के अंदर ये वाला मौजूद है, वो भी यही कहते हैं कि सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं जो मुझे चौथा खलीफा तस्लीम ना करे उस पर अल्लाह की लानत। हम कहते हैं हमारी ना मानो, ये अपने बड़ों की ही मान लो, हमारी बात तो तुम्हें तस्लीम नहीं, ये कुरान और सुन्नत तो तुम्हें तस्लीम नहीं है, तो तुम्हारे घर के हवाले हैं, फिर किस बात का इनकार है। असल में ये आखिरी बात है जी, बुगज किस बात का है, सहाबा पे एतराज क्यों, सहाबा इकराम पे तान क्यों, सहाबा इकराम से बुगज इतना नफरत क्यों है? इसलिए कि इस्लाम के गवाह सहाबा इकराम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के गवाह अहली शाहिद सहाबा इकराम है। अगर सहाबा इकराम की अदालत सिका ना रहे, सहाबा इकराम नाऊज़ु बिल्लाह कज़्ज़ाब साबित हो जाए, सहाबा इकराम पे झूठा प्रोपेगंडा अगर इनका कामयाब हो जाए, तो फिर इस्लाम की इमारत खत्म हो जाएगी। मसलन मिसाल देता हूँ, एक बंदे के खिलाफ मुकदमा हो जाए अदालत में, अब वो मुकदमे के तौर पर बतौर गवाह भी पेश कर दे कोई, और गवाहों के ऊपर जब जरा हो गवाह हो जाए झूठे साबित, केस खारिज हो जाता है। क्यों जी, ऐसे ही है कि नहीं? जिस मुकदमे के गवाही झूठे हो जाए साबित, गवाही मुनरिफ हो जाए, गवाही देने से इनकार कर दे, तो क्या वो केस आगे चल सकता है? नहीं। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते किनों ने देखा है जी? मैंने पहले दो तीन दफा कह दिया है, समझ आए तो बोले, ना समझ आए कोई गल नहीं, इंशाल्लाह कल बात समझ जाएगी। दे उदो दास है कल साहब, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की है और ये हुक्म दिया है सल्लू कमार राई तुमूनी सली, नमाज उस तरह पढ़नी है जिस तरह मुझे पढ़ते देखा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते किन्होंने देखा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया है, हज के मौका पर यह बात इरशाद फरमाई, लोगों मुझसे हज के मनासिक सीख लो। आप अलैहिस्सलाम ने यह बात इरशाद फरमाई, हज के मनासिक सीख लो, हो सकता है आज तक मुझे ये मौका ना मिले, और एक ही हज आप अलैहिस्सलाम ने जिंदगी में किया। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अहली शाहिदीन कौन थे गवाह जिन्होंने मनासिक हज याद करके उम्मत तक पहुंचाए? कौन थे जी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखा है, कब से कब तक, किन चीजों से रुकना है, किन चीजों से रोजा टूट जाएगा, ये अहकाम उम्मत तक नबी पाक सल्लम के फरामीन किन्होंने पहुंचाए हैं? ज़कात का हुक्म कुरान करीम में तरीका इमामुल अंबिया सल्लम ने बयान किया है, वो किन के वास्ते से उम्मत तक पहुंचा है? सहाबा इकराम। अगर सहाबा इकराम को दागदार कर दिया जाए, उनका इनकार कर दिया जाए, उनके ऊपर किसी बयानी के झूठे फतवे जारी कर दिए जाए, उन्हें नाउज़ु बिल्लाह काफिर बनवा दिया जाए, तो फिर इस्लाम की तो इमारत ही खत्म हो गई। किसके उस्वा पे अमल करना है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना, नबी पाक का बयान उम्मत को किसने किया? सहाबा इकराम ने। सहाबा इकराम पे तुम तबर्रा करते हो? नहीं जी, अव्वलन जो लोग मुसलमान हुए थे ना वो ठीक थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ठीक रहे हैं, बाद में फिर गए तो अडल वही आई। जिनकी सदाकत और अजमत की गवाही कुरान करीम दे, इमामुल अंबिया इस्लाम बयान कर दे, तुम उन पे बकवास करो? अल्लाह अकबर। आखिरी ये जो बात चल रही है इसी तनाजर में ये एक आयत पढ़ के बात खत्म करते हैं, वल्लजी जा बिसिद्दिकी वसद्दक बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून।
سورہ زمر 24 پارے کی یہ دوسری آیت مبارکہ ہے. اس آیت کی تفسیر میں تفسیر تبری کے اندر سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حوالہ موجود ہے. وہ فرماتے ہیں اس نے اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے وہ ذات جو حق لے کر آئی اور وہ جس نے اس حق کی تصدیق کی. سب سے پہلے کہا کہ آپ نے سچ کہا ہے. فرمایا اس میں جو حق لے کے آنے والی ذات ہے وہ امام الانبیاء حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور جنہوں نے اس حق کی تصدیق کی ہے وہ ابو بکر صدیق ہیں. علی المرتضی رضی اللہ نے بیان کی ہے اور اللہ فرماتے ہیں اولئک هم المتقون یہی متقین ہیں. اللہ اکبر, یہ متقین ہیں جن کے تقوی کی, جن کی پاکیزگی اور طہارت کی گواہی اللہ سبحانہ و تعالی دے تو ان پہ کفر کی تہمتیں لگائی جائیں یار, اور آپ اور میں بس کچھ نہ کر سکے. اپنی اپنی ہمت کے مطابق, اپنی اپنی استطاعت کے مطابق برائی کو روکنے کے 3 ذرائع ہیں. ہاتھ کے ساتھ روکا جائے اگر اللہ نے ہمت دی ہے, نہیں تو زبان کے ساتھ کہا جائے, نہیں تو پھر آخری درجہ کیا ہے, دل سے برا جانا جائے. دل سے برا جاننے کا مطلب یہ ہے ان کی کسی معاملے میں حمایت نہیں کرنی, ان کی مجلسیں اٹینڈ نہیں کرنی, ان کے ساتھ میل جول نہیں رکھنا, نفرت کا اظہار کرنا ہے, ان کی مجلسیں چھوڑ دینی ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں صحابہ کے ساتھ سچا پیار کرنے کی توفیق دے دے, قرآن و سنت کا صحیح فہم عطا کر دے.